Hello students, myself Hit Abhilashi Sharma. Welcome to all of you here again on my channel Jankari Hit. Today we are going to discuss about in very detail and simplified manner about sole proprietorship. Ekal Malkiyat, ikalle vyakti di malkiyat. Business na related a topic, thode sare naal details gal karde hain apan. Let's move ahead with me to discuss this concept. Students, there are various type of business organizations or formation of any business. ਬੜੀਆਂ ਕਿਸਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਵਪਾਰ ਦੀਆਂ। ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਫਰਮ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕੰਪਨੀ ਜੋ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਮਲਟੀਨੈਸ਼ਨਲ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਜੋ ਬੇਸਿਕ ਕਿਸਮ ਜੋ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਵਪਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਹੈ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ। ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਬੇਸਿਕਲੀ ਨੈਚੁਰਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਉਹ ਸੰਗਠਨ ਨੇ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ। ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਉਹ ਰੂਪ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਲਕੀਅਤ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਮਾਲਕ ਇੱਕੋ ਹੀ ਵਿਅਕਤੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹੀ ਪੈਸਾ ਲਗਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਹੀ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਹੀ ਰਿਸਕ ਬੇਅਰ ਕਰਦਾ। ਜੇ ਲੌਸ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਲੌਸ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਉਸਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਜੇ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਉਸਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਕੱਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਵਪਾਰ, ਇਕੱਲਾ ਵਪਾਰ, ਇਕਾਕੀ ਵਪਾਰ, ਏਕਲ ਮਲਕੀਅਤ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਨੇਮਸ ਕੈਨ ਬੀ ਯੂਜ਼ਡ। ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਰਾਈਟਰਸ ਨੇ ਹਰੇਕ ਕੋਨਸੈਪਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰਾਈਟਰਸ ਨੇ ਡਿਫਾਈਨ ਕੀਤਾ। ਸਿੰਪਲ ਫਾਰਮੇਸ਼ਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡਰ ਇਜ਼ ਸੱਚ ਅ ਪਰਸਨ ਹੂ ਕੈਰੀਜ਼ ਅ ਬਿਜ਼ਨਸ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵਲੀ ਬਾਏ ਹਿਮ ਐਂਡ ਫੋਰ ਹਿਮਸੈਲਫ। ਖੁਦ ਹੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚਲਾਉਂਦਾ, ਆਪਣੇ ਲਈ ਚਲਾਉਂਦਾ, ਇਕੱਲਾ ਵਿਅਕਤੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚਲਾਉਂਦਾ, ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡਰ। ਹੁਣ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਏਕਲ ਮਲਕੀਅਤ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸਨੂੰ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਵੀ ਕੈਨ ਡਿਫਾਈਨ ਇਟ। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਿਓ, ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਸੱਚ ਟਾਈਪ ਆਫ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰਨ ਓਵਰ ਬਾਈ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਿੰਗ ਕੈਪੀਟਲ ਬਾਈ ਦੈਟ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀਅਰ ਦਾ ਰਿਸਕ ਬਾਈ ਦੈਟ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਐਂਡ ਦਾ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਆਫ ਬਿਜ਼ਨਸ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਇਨ ਦਾ ਹੈਂਡਸ ਆਫ ਦੈਟ ਵਨ ਪਰਸਨ। ਉਹ ਵਪਾਰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਵਿਅਕਤੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਉਸ 'ਚ ਪੈਸਾ ਲਗਾਉਂਦਾ, ਸੇਮ ਵਿਅਕਤੀ ਉਸਨੂੰ ਚਲਾਉਂਦਾ, ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ, ਰਿਸਕ ਬੇਅਰਿੰਗ ਫੈਕਟਰ ਉਸਦੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਓਵਰਆਲ ਉਹਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਵੀ ਖੁਦ ਕਰਦਾ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਦਾ, ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇੰਪਲਾਈਜ਼ ਰੱਖ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਮਾਲਕ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਜੇਕਰ ਉਸ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਮਾਲਕ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਣ ਜੇ, ਫਿਰ ਉਸ ਟਾਈਪ ਦੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਅਸੀਂ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਸਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਸਾਂਝੇਦਾਰੀ ਫਰਮ, ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਫਰਮ। ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਔਰ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡ ਇਜ਼ ਸੱਚ ਅ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰਨ ਓਵਰ ਬਾਈ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਿੰਗ ਦਾ ਕੈਪੀਟਲ ਬਾਈ ਦੈਟ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਮੈਨੇਜਡ ਬਾਈ ਦੈਟ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀਅਰ ਦਾ ਰਿਸਕ ਆਫ ਦੈਟ ਵਨ ਬਾਈ ਦੈਟ ਵਨ ਪਰਸਨ। ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਵੀ ਉਹੀ ਕਰਦਾ, ਰਿਸਕ ਵੀ ਉਹੀ ਬੀਅਰ ਕਰਦਾ, ਜੇਕਰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਉਸਨੂੰ ਮਿਲਦਾ, ਕੈਪੀਟਲ ਵੀ ਉਹੀ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਦਾ। ਇਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਵਪਾਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਵਨ ਮੈਨ ਆਰਮੀ ਬਿਜ਼ਨਸ। ਕਲੀਅਰ? ਇੱਕ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆਸਪੈਕਟ ਇੰਟਰੋਡਕਟਰੀ ਪਹਿਲੂ ਤੋਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਵਟ ਇਜ਼ ਅ ਲੀਗਲ ਸਟੇਟਸ ਆਫ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ, ਕਾਨੂੰਨੀ ਪੱਖ ਤੋਂ ਇਸਦੀ ਸਥਿਤੀ ਕੀ ਹੈ ਏਕਲ ਮਲਕੀਅਤ ਵਾਲੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ। ਕਾਨੂੰਨੀ ਪੱਖ ਤੋਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਾਫ਼ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਲਈ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕੋਈ ਫੋਰਮਲ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਫਰਮ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਐਕਟ ਇਜ਼ ਦੇਅਰ, ਕੰਪਨੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਕੰਪਨੀ ਐਕਟ ਇਜ਼ ਦੇਅਰ, ਬਟ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡ ਐਕਟ ਇਨ ਆਰ ਕੰਟਰੀ। ਇਕੱਲੀ ਮਲਕੀਅਤ ਵਾਲਾ ਜੇਕਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚਲਾਉਣਾ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨੀ ਰੂਪ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਕੁਝ ਖਾਸ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਰੋਕ ਲਗਾਈ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਬਿਨਾਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦਾ ਉਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ ਲਾਇਸੈਂਸ ਲੈਣਾ ਪੈ ਸਕਦਾ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਤੁਸੀਂ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਦੁਕਾਨ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪੋਸੀਬਲ ਜਿੱਥੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਹਥਿਆਰ ਖਰੀਦੋ ਅਤੇ ਚਲਾਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ, ਯੂ ਨੀਡ ਲਾਇਸੈਂਸ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੈਮੀਕਲਸ ਨੇ, ਪੈਸਟੀਸਾਈਡਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਚਣਾ, ਯੂ ਨੀਡ ਸਮ ਲਾਇਸੈਂਸ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡ ਨੂੰ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਐਕਟ ਜਾਂ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਐਕਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਫਾਰਮਲ ਐਕਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਵੈਰੀ ਈਜ਼ੀ ਟੂ ਫਾਰਮੇਟ ਸੱਚ ਟਾਈਪ ਆਫ ਬਿਜ਼ਨਸ। ਇਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਬੜੀ ਆਸਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸੀ ਲੀਗਲ ਸਟੇਟਸ। ਜੋ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿ
किस हालात दे विच सूटेबल हुंदा है, कदों उपयोगी हो सकता है, किहड़े किहड़े हालात ने उदों इहनूं बेस्ट मन्निया जा सकता है। जदों सब तो पहलां इहदे बारे गल कर सकदा है, जदों भी कोई अजिहा बिजनेस जिस दे विच डायरैक्ट एंड क्लोज कॉन्टैक्ट विद कंज्यूमर रखना जरूरी होवे, जिस भी बिजनेस दे विच कंज्यूमर नाल डायरैक्ट रिलेशन बना के ही बिजनेस चलाया जा सकता है, उस टाइम सोल प्रोप्राइटरशिप इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन। इस तो इलावा असं कह सकते हैं कि एक डिसीजन तुरंत फैसले लेने ने, क्योंकि इकले व्यक्ति ने फैसले लेने हैं, इकला व्यक्ति वन मैन आर्मी के रूप से काम करता है, जल्दी फैसले ले सकता है बिजनेस के बारे, उन्होंने दूजे पार्टनर्स की दूसरे किसी शेयर होल्डर्स की सलाह लेने की जरूरत नहीं पैंदी। जेकर बिजनेस यहोजा जिथे क्विक डिसीजन लेने की जरूरत पैंती है, उस हालत के भी यह बिजनेस सूटेबल रह सकता है। इस तों इलावा लैस अमाउंट ऑफ रिस्क, क्योंकि पैसा भी घट लग्या हुंदा है, एक व्यक्ति को लिमिटेड रिसोर्स होंगे ने, तो रिस्क भी काफ़ी हद तक घट हो सकता है उस टाइम की। जेकर बिजनेस के रिस्क को घट बियर करना चाहते हैं तो सोल ट्रेड इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन। अगे लिमिटेड कैपिटल रिक्वायरमेंट्स, अजिहा बिजनेस सोल प्रोपराइटरशिप के लिए सब तो सूटेबल है जिथे सानू पूंजी की जरूरत सब तो घट है। इस तों इलावा स्टूडेंट्स लोकल मार्केट्स, इट्स आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सैप्ट। जेकर बिजनेस सिर्फ लोकल मार्केट ही चलन वाला है, उसमें ज़्यादा नहीं फैलाना, असं ना फैला सकते। प्रोडक्ट इस तरह का कि छोटी मार्केट के ही बिजनेस चलाना है तो सोल प्रोपराइटरशिप इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन। इस तो अलावा सीजनल बिजनेस है, सीजनल बिजनेस है, गर्म कपड़े का बिजनेस आ गया, छोटा मोटा बिजनेस यहोजा आ गया जो सीजन के अनुसार प्रोडक्ट चेंज होंगे रहते हैं, आइसक्रीम बेचनी है, पकौड़े बेचने ने, टिक्की बेचनी है, छोटा व्यापार चलाना है, सीजन के चलाना है, सीजन बदलिया तो दूसरा प्रोडक्ट बेचना शुरू करता। जेकर बिजनेस यहोजा स्टूडेंट्स तो सोल प्रोपराइटरशिप इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन है, समझ लग्या। इस तों अलावा वैन वी नीड फ्रीकुएंट चेंजिज इन द प्रोडक्ट ऑफ द बिजनेस, जदों असी बिजनेस के प्रोडक्ट के जो असी प्रोडक्ट वेच रहे उदे विच बार बार चेंज लेना चाहते हैं, बिजनेस की फंक्शनिंग दे विच बार बार चेंज लेना चाहते हैं, तो उहदे लई बेस्ट ऑप्शन की है सोल प्रोपराइटरशिप, क्योंकि उत्थे ईजीली चेंज पॉसीबल हो सकते हैं। सो स्टूडेंट्स ये सारे वो पॉइंट ने जिस दे आधार ते असी कह सकते हैं जेकर इहो जे हालात ने तो सोल प्रोपराइटरशिप सब तो बेस्ट ऑप्शन होंदी है। यस स्टूडेंट्स, इस टॉपिक नाल रिलेटेड एक बड़ा इंपॉर्टेंट आस्पैक्ट आ जाता है, करैक्टरिस्टिक्स ऑफ सोल प्रोपराइटरशिप, और वी कैन से फीचर्स ऑफ सोल प्रोपराइटरशिप। एकल मलकीयत वाले इस बिजनेस दीयां विशेषतावां की ने, सब तो पहली विशेषता जिसकी मैं गल कर रहा हूँ है इंडिविजुअल ओनरशिप, इकली मलकीयत, सारे बिजनेस के उत्ते इकले व्यक्ति की मलकीयत होंदी है, कोई होर दूसरा मालक नहीं होंदा, वो आप ही जिन्नी पैसा चाहिए जिहड़ा बिजनेस शुरू करना है वो आप खुद डिसाइड करता है, तो आप ही वह शुरू करता है, मलकीयत उसकी कल्ले की रहने वाली है। ओनरशिप इज ऑफ ओनली दैट परसन, दैट शुड बी कीप इन माइंड। सेकंड पॉइंट इज डायरैक्ट मोटिवेशन, किसी काम को करने के लिए एक मोटिवेशन चाहिए होंगे तो लोग काम करते हैं। इत्थे तां सोल प्रोपराइटर नूं सीधा मोटिवेशन है, जे बिजनेस वधिया करेगा प्रॉफिट ज़्यादा होएगा तो होर बिजनेस नूं वधिया करे, सो सारा प्रॉफिट उसनों ही मिलने वाला। डायरैक्ट मोटिवेशन दे इस कॉन्सैप्ट करके असी कह सकते हैं कि इस टाइप दे बिजनेस दी यह विशेषता है, एक करैक्टरिस्टिक्स है कि डायरैक्ट मोटिवेशन ऑफ प्रॉफिट इज देयर फॉर द बिजनेसमैन, पैसा लगाओ पैसा कमाओ, किसी दी होर दी इंटरफेरेंस नहीं। नेक्स्ट वन इज अनलिमिटेड लाइबिलिटी, ये बड़ा ध्यान नाल समझने वाला टॉपिक है, ये कॉन्सैप्ट कई बार प्लस वन लैवल के उत्ते कन्फ्यूज कर देता है स्टूडेंट्स को। असीमित जिम्मेवारी, आम तौर पर जो पार्टनरशिप है या कंपनीज़ ने जो बड़े लैवल पर बिजनेस चलते हैं उत्ते बिजनेस ते बिजनेसमैन नू अलग अलग मनिया जाता है, बट फ्रॉम प्रोपराइटरशिप पॉइंट ऑफ व्यू मलकीयत दे पक्ष तो जो सोल ट्रेडर है इसकी जो लाइबिलिटी है देनदारी है अनलिमिटेड है। बिजनेस दियां देनदारियां बहुत खड़ियां हो गई हैं, जब बिजनेस नू बंद करना है तो बिजनेसमैन अपनी देनदारियां तो नहीं भर सकता, बिजनेस दे विच जो उपलब्ध साधन ने उन्हां चों तां दुकानदार नू अपनी लाइबिलिटी चुकानियां पैनगियां ही, नाल ही जो उसके अपना परसनल हाउस है, जो उसकी परसनल प्रॉपर्टी है उसके विचों भी जिम्मेवारियां चुकाइया जा सकदियां ने। इस करके अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ ने वो अपनी देनदारियों तो हट नहीं सकता, उस तो मना नहीं कर सकता कि मेरे को बिजनेस के कुछ नहीं, पर अपना तो है, उसनों बेच के भी देनदारियां चुकानियां पैंदियां ने। सो वी कैन से अनलिमिटेड लाइबिलिटी इज देयर, दैट इज ऑल्सो द करैक्टरिस्टिक्स ऑफ सोल प्रोपराइटरशिप। नेक्स्ट पॉइंट इज फ्री फ्रॉम गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन, सरकार के ज़्यादा नियम नहीं है, ज़्यादा एक्ट पार्टनरशिप एक्ट की तरह, कंपनीज एक्ट की तरह ज़्यादा फॉर्मैलिटीज़ नहीं, बड़ा सिंपल फॉर्मेशन के विच बिजनेस इस्टैबलिश हो जाता है। सो यदि करैक्टरिस्टिक्स के विच एक विशेषता यह है कि ये कोई ज़्यादा कानूनी जो दाव पेच ने कानून ने गवर्नमेंट दी ज़्यादा फॉर्मैलिटीज़ ने वो नहीं होंदिया। नैक्सट है नो सैपरेट
सेपरेट एंटिटी, अलग पहचान नहीं। वो मैं तुहानू पहला भी दस्या अनलिमिटेड लाइबिलिटी दे विच व्यापारी ते व्यापार दी अलग पहचान नहीं, दोनों नू सेम मन्या जांदा है। जे बिजनेस दे उत्ते कर्ज हो गया तां उही कर्ज ही व्यापारी दे उपर भी मन्या जांदा है। इस करके व्यापारी ते व्यापार दी असी सेपरेट एंटिटी नहीं मानदे। जदों की असी कंपनीज की गल करते हैं उत्थे बिजनेसमैन ते बिजनेस की अलग पहचान है, एक सैपरेट एंटिटी होंदी है। इसकी विशेषता यह है कि देर इज नो सैपरेट एंटिटी ऑफ बिजनेस एंड बिजनेसमैन। नैक्सट कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपीटल, बिजनेस के जो सारी कैपीटल लगानी है सोल प्रोपराइटरशिप के टाइप के बिजनेस के सारी कैपीटल ओनर की ही होंगी है, कोई दूसरा व्यक्ति उस पूंजी का हिस्सेदार नहीं होंदा, क्योंकि फिर तो वह पार्टनरशिप फर्म या कंपनी बन जाएगी। सो जी कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपीटल है सारी की सारी पूंजी उस सोल ट्रेडर खुद ही लगानी पैंदी है। टोटल रिस्क उसका कुल जिन्ना जोखिम है, ये भी बिजनेस की एक विशेषता है, सारा जोखिम सोल प्रोवाइडर खुद सहन करना पैंदा। उस रिस्क नू किसे दे उपर टालिया नहीं जा सकता, सारा रिस्क जो भी प्रॉफिट होएगा वह भी उसनू मिलना है। जे लॉस होएगा तो उसका सामना भी सोल प्रोवाइडर आप ही करना पैंदा है। अगे स्टेबिलिटी, सोल प्रोपराइटरशिप की एक है कि यह बिजनेस स्टेबल होंदा है क्योंकि लंबे समय तक चलता है। पार्टनरशिप के बड़िया दिक्कत आ जाएं ने, इकला व्यक्ति अपनी मर्जी नाल बहुत लंबे समय तक बिजनेस चलाता रहता है। इस तो अलावा लिमिटेड स्कोप, इस टाइप के बिजनेस के जिथे विशेषतावान एक विशेषता यह भी है कि लिमिटेड स्कोप है, उन्ना की बिजनेस चला सकता है जो थोड़ा पूंजी वाला हो, जिस ज़्यादा डिसीजन लेने की बार बार एक्सपर्ट व्यक्तियों की जरूरत महसूस ना होंगी, सिंपलीफाइड फॉर्म के बिजनेस चलाना हो। उस पॉइंट ऑफ व्यू तो कुछ ये लिमिटेशंस ने, लिमिटेड स्कोप है, ये भी विशेषतावां दे विच आती है। इस तो अलावा वन मैन मैनेजमेंट एंड कंट्रोल, सोल प्रोपराइटरशिप एक व्यक्ति की वन मैन आर्मी होंदी है। मैं पहला भी दस चुका, इकले व्यक्ति का कंट्रोल होंदा, उही मैनेज करता, उही डिसीजन लैंदा, तां इहदी एक विशेषता यह भी है कि वन मैन मैनेजमेंट एंड कंट्रोल। स्टूडेंट्स, इस तो बाद गल करते हैं नैक्सट हिस्सा इस टॉपिक का, सोल प्रोपराइटरशिप का, दैट इज मैरिट्स एडवांटेज ऑफ सोल प्रोपराइटरशिप। जेकर एकल मलकीयत का व्यापार है भी, इसके कुछ फायदे भी ने, बड़ी जल्दी जल्दी कर दें क्योंकि तुसी बेसिक कॉन्सैप्ट समझ चुके हो। सब तो पहला है ईजी टू फॉर्म, यदि फॉर्मेशन करनी बड़ी आसान है, ज़्यादा फॉर्मैलिटीज की जरूरत नहीं, बड़ी ईजीली व्यक्ति डिसीजन लैंदा, कैपिटल लगाता तो बिजनेस शुरू कर देता है, एक्सैप्ट जे गवर्नमेंट तो लाइसेंस लेने की जरूरत ना हो। नैक्सट है डायरैक्ट मोटिवेशन, ये भी बड़ा फायदा है भी, कोई काम करना तो मोटिवेशन होना चाहिए। ये सीधा मोटिवेशन की है कि काम वधिया करो तो प्रॉफिट भी ज़्यादा मिलेगा, तो सारा प्रॉफिट व्यक्ति नूं खुद ही मिलना है, नहीं कि एफर्ट्स वो खुद करेगा तो मलाई कोई होर खा जाएगा, नहीं भी नहीं, प्रॉफिट कोई होर नहीं खा सकता, ये ध्यान रखियो। डायरेक्ट मोटिवेशन ऑफ प्रॉफिट इज देयर, सारा प्रॉफिट उसनों अपने आप नूं मिलना है। नैक्सट है क्विकनैस इज डिसीजन मेकिंग, डिसीजन जल्दी जल्दी ले जा सकते हैं क्योंकि किसी तो पूछने की जरूरत नहीं, व्यापारी ने खुद सोचना है, इकला मालिक होंदा है, आप ही डिसीजन लैंदा है, तो डिसीजन जल्दी हो जाते हैं। इस तों इलावा फ्री फ्रॉम गवर्नमेंट रेगुलेशन, सरकार के ज़्यादा कानून सोल प्रोपराइटरशिप से लागू नहीं होंगे। बैटर कंट्रोल, ये भी एक बहुत बड़ी एडवांटेज है भी, क्योंकि इकले व्यक्ति ने कंट्रोल करना है, किसी दूसरे से डिपेंडेंट नहीं, उन्होंने बिजनेस की एक्चुअल कंडीशन के बारे पता होंगे, कितने वीकनेसिज ने, बिजनेस में वधिया किवें चलाना है, तो उसते कंट्रोल करना भी आसान हो जाता है क्योंकि सारे डिसीजन उसने खुद ले रहे हैं। एक बिजनेस का बड़ा इंपॉर्टेंट फायदा भी है, सीक्रेसी इज देयर, वी कैन मेनटेन द सीक्रेसी, गुप्तता। यस, किसी भी बिजनेस का बड़ा वड्डा पैमाना होंदा है, क्योंकि बिजनेस के बारे ना स्टूडेंट एक गल कहा जाता है कि व्यापार ओले का होंदा है, ओले का मतलब पिछे भाई। बिजनेस के विच बहुत सारी गल्लां इहो जी होंदियां ने जिहड़ियां छुपा के रखनियां बड़ी जरूरी होंदियां ने, जो बिजनेस की गुडविल के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट ने। इकले व्यक्ति के व्यापार होने कारण उन्हां नूं छुपाना बड़ा आसान हो जाता है सोल प्रोपराइटरशिप के विच। ईजी लोन फैसिलिटीज़, ज़्यादा फॉर्मैलिटी की जरूरत नहीं, व्यक्ति अपने बिजनेस की पोजिशन, अपनी पोजिशन दसद तो लोन ले सकता है। सो क्रैडिट फैसिलिटीज़ थोड़ा ईजीली मिल जाए ने, ज़्यादा फॉर्मैलिटी की जरूरत नहीं पैंती। इस तो इलावा एक फायदा है फ्लैक्सीबिलिटी, बिजनेस के फ्लैक्सीबिलिटी का कॉन्सैप्ट देखने को मिलता है सोल प्रोपराइटरशिप। जेकर एक कॉन्सैप्ट का बिजनेस नहीं चल रहा, ईजीली दूसरा चेंज ओवर किया जा सकता है, क्योंकि ज़्यादा कैपिटल भी नहीं लगी होंगी, व्यक्ति ने खुद फैसला लेना होंगे, ज़्यादा फॉर्मैलिटीज भी नहीं, फ्लैक्सीबिलिटी का कॉन्सैप्ट देखने को मिलता है। जेकर चेंज चाहता है बिजनेसमैन तो ईजीली सोल प्रोपराइटरशिप के चेंज किया जा सकता है। फ्लैक्सीबिलिटी का मतलब होंगे लचकता, बिजनेस एवें या एवें फैलाया जा सकता है, घटाया जा सकता है। फ्लैक्सीबिलिटी कॉन्सैप्ट इज देयर, ये प्रोडक्ट बनाना या वो बनाना, ये फैसले ईजीली ले जा सकते हैं। स्टूडेंट्स, इस तो इलावा कुछ फायदे होर भी ने, डायरैक्ट रिलेशन विद कंज्यूमर, क्योंकि जोड़ा सोल प्रोवाइडर होंगे कंज्यूमर ना सीधा टाकरा होंगे, रोज मिलन होंगे, कंज्यूमर की जरूरतों समझद, यह भी बहुत वाला फायदा है। इस तो इलावा
इकोनॉमी इन मैनेजमेंट एक्टिविटीज जो प्रबंधकी काम ने उन्हें सारा प्रबंध आप चलाना है, ज्यादा वड्डा खर्चा नहीं हुंदा, मैनेजमेंट करनी सस्ती पैंदी है स्टूडेंट्स, क्लियर। सो ए सी सारे बहुत सारे फायदे सोल प्रोप्राइटरशिप दे, तां हुण इस तों बाद गल कर रहे हैं जिथे दे बहुत सारे फायदे ने, कुछ नुकसान भी ने, कुछ लिमिटेशंस भी ने, जिन्हां नूं असीं डीमेरिट्स डिसएडवांटेज और लिमिटेशन ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप कह सकते हैं। सब तो वड्डी कमी अनलिमिटेड लाइबिलिटी, बिजनेसमैन की सारी जिहड़ी लाइबिलिटी है, देनदारी है, उहदी अपनी ही बनती है, उसनों ही सहन करनी पैनी है। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਕੱਲੇ ਵਪਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਾਟਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਵਪਾਰ ਦੀ ਲਾਇਬਿਲਟੀ ਬਣੀ, ਨਹੀਂ, ਵਪਾਰੀ ਦੀ ਲਾਇਬਿਲਟੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡਰ ਦੀ। ਸੋ ਅਨਲਿਮਿਟਿਡ ਲਾਇਬਿਲਟੀ ਹੈ, ਅਸੀਮਿਤ ਦੇਣਦਾਰੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਐਸਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਪੱਤੀਆਂ ਨਾਲ ਦੇਣਦਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਤਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਵਪਾਰੀ ਦੀਆਂ ਪਰਸਨਲ ਐਸਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਚਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਵੇਚਣਾ ਪੈਂਦਾ ਦੇਣਦਾਰੀਆਂ ਦੇ ਲਈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਦੇਣਦਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਭੱਜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਲਿਮਿਟਿਡ ਰਿਸੋਰਸਿਸ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕਮੀ ਹੈ क्योंकि इकला व्यक्ति होंदा है, हर एक व्यक्ति को फाइनैशियल रिसोर्सिज पैसे की कमी पाई जाती है, जिन्हों असी फाइनैशियल रिसोर्सिज कहने, लिमिटेड होंगे ने, सीमित साधन ने, व्यापार का साइज वड्डा नहीं किया जा सकता सीमित साधना करके, ये भी एक बहुत वड्डी कमी है। इस तो इलावा अनसर्टन एग्जिस्टेंस, इस टाइप के व्यापार की एक वड्डी प्रॉब्लम यह होंगी है क्योंकि यह व्यापार व्यापारी की अपनी जिंदगी पर निर्भर करता है, लाइफ स्पैन किन्ना है, क्योंकि हो सकता है परमात्मा ना करे अचानक उन्होंने कोई बीमारी हो जाए, डैथ हो जाए, इनकेस ਤਾਂ ਵਪਾਰ ਚੱਲੇਗਾ ਕਿਵੇਂ, ਉਹਦੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਨੂੰ ਹਰ ਟਾਈਮ ਇੱਕ ਖਤਰਾ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਨਸਰਟਨਟੀ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ, ਇਹ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਡਿਸਐਡਵਾਂਟੇਜ ਹੈ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡਰ ਦੀ। ਨੋ ਲਾਰਜ ਸਕੇਲ ਪ੍ਰੋਫਿਟਸ ਔਰ ਇਕੋਨਮੀਜ਼, ਜੋ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਹੁੰਦਾ, ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਨੂੰ ਇਸ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਇੱਕ ਲਿਮਿਟਡ ਹੱਦ ਤੱਕ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਚਤਾਂ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ, ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੋਸੀਬਲ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਡਿਸਐਡਵਾਂਟੇਜ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਸਾ ਘੱਟ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਸਾਈਜ਼ ਵੀ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਐਵਰੇਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਐਕਸੈਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ 'ਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜਰਨਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਡਿਫੀਕਲਟੀ ਇਨ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ, ਇਕੱਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਕੰਟਰੋਲ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਰੱਖੇਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਪਰ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਹਰ ਕੰਮ 'ਚ ਐਕਸਪਰਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਦੂਸਰੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੱਡੀ ਕਮੀ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਉਹਨੇ ਖੁਦ ਹੀ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਇਹ ਗੱਲ ਇੱਕ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਡਿਸਐਡਵਾਂਟੇਜ ਵੀ ਹੈ। ਜੇ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਲੈਣਾ ਉਸਨੂੰ ਨਾ ਆਇਆ ਤਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੈ ਲਿਮਿਟਿਡ ਜੋਬ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼, ਜਿਹੜਾ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਘੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਲਿਮਿਟਿਡ ਨੰਬਰ ਆਫ ਇੰਪਲਾਈਜ਼ ਹੀ ਅਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਸਾਈਜ਼ ਛੋਟਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪਲਾਈਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਇਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ 'ਚ, ਕਮੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਇਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾ ਪਾਉਂਦਾ। ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੋਰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਰਨਲ ਕੁਐਸਚਨ ਬੜੇ ਘੱਟ ਮਾਰਕਸ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਇਸ ਦੇ ਰਾਣੀ ਮੈਥਡ ਫੋਰ ਦਾ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ ਆਫ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡਰ ਜਾਂ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ, ਜੋ ਇਕੱਲੀ ਮਲਕੀਅਤ ਵਾਲਾ ਇਹ ਵਪਾਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੰਭਾਵਨਾ ਜਾਂ ਵਿਧੀਆਂ ਕੀ ਨੇ। ਹਾਂ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣਾ ਵਧਾਇਆ ਤਾਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਦੋ ਹੀ ਮੈਥਡ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦੇ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਐਡਮਿਟਿੰਗ ਇਹ ਪਾਰਟਨਰ, ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪਾਰਟਨਰ ਐਡਮਿਟ ਕਰ ਲਓ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਂਝੇਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚਲਾ ਲਓ, ਫਿਰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਇਹ ਸੋਲ ਟ੍ਰੇਡ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ, ਫਿਰ ਇਹ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਬਣ ਜਾਏਗੀ। ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਫਰਮ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰ ਦੀਆਂ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਮਿਲਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਮਿਲਣੀਆਂ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਜੋ ਡਿਸਐਡਵਾਂਟੇਜ ਸੀ ਉਹ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਬਦਲ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਵੈਲੂ ਨੇ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਰਟਨਰ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕੈਪੀਟਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲੇਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਸਰਾ ਪਾਰਟਨਰ ਵੀ ਪੂੰਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ। ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਦੋ ਜਾਂ ਦੋ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੇ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਵਧੀਆ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਕੰਟਰੋਲ ਬੈਟਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਰਿਸਕ ਅਤੇ ਲੋਸ ਨੂੰ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਜਾਂ ਰੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਦਾ ਜਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਰਟਨਰ ਬਣ ਗਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੁਝ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਵੀ ਵੰਡਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ, ਜੇ ਕੈਪੀਟਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲਾਭ ਵੀ ਉਨੇ ਹਿੱਸਿਆਂ 'ਚ ਵੰਡਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸੀਕ੍ਰੇਸੀ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਮੇਨ ਪਹਿਲੂ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਣੇ ਹੋਣ, ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਮੇਕਿੰਗ ਕਰਨੀ ਬਹੁਤ ਡਿਲੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਦੇ ਆਪਣੇ ਓਪੀਨੀਅਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਸੋ ਡਿਲੇ ਇਨ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਮੇਕਿੰਗ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ
कमी का सामना करना पै सकता है, पर ध्यान रखो फिर उस टाइम यह पार्टनरशिप फर्म बन जाती है, सोल ट्रेड या सोल प्रोपराइटरशिप नहीं रहता। फिर की स्टूडेंट्स, असी सोल प्रोपराइटरशिप जो होंगी है इस टाइप के बिजनेस का आकार बढ़ा ही नहीं सकते। इज देयर एनी मैथड स्टिल रिमेन्स जिस दी हेल्प दे नाल असी बिजनेस नू एक्सपेंड कर सकते हैं? कुछ इंप्लाइज रखो तो कुछ पैसा होर लगा दो, फिर बिजनेस का साइज भी बढ़ सकता है, कम करने वाले सानू परसनस भी ज़्यादा मिलेंगे तो बिजनेस नू असी एक्सपेंड कर सकते हैं। तो सर्वेंट अपॉइंट करते हैं, असी कोई इंप्लाई रखे सोल प्रोपराइटरशिप च, उहदा कुछ फायदे भी ने। सब तो पहला फायदा था कि प्रॉफिट शेयरिंग नहीं होंदा, व्यक्ति काम करने वाला आ जाता है। इस तो इलावा रिस्पोंसिबिलिटी शिफ्ट की जा सकती है, उसके सिर के उत्ते कुछ जिम्मेवारियां दी जा सकदियां ने, जिस नाल सोल प्रोपराइटर के अपने सिर तो कुछ वर्डन घटता है, बिजनेस के सीक्रेट नू आराम नाल मेनटेन कर सकता है, अपने इंप्लाइज नू बिजनेस की सीक्रेसी दसनी जरूरी नहीं है, जल्दी डिसीजन ले सकता है, सर्वेंट की हैल्प ले सकता है जो एक्सपर्ट ने, लेकिन फाइनल डिसीजन उन्हें इकले ने ही लेना होंदा, इकला व्यक्ति जल्दी डिसीजन ले लैंदा है। पर कुछ नुकसान भी हो सकते हैं सर्वेंट्स नू रखन दे जां इंप्लाइज नू रखन दे उत्ते, कैपीटल का कोई वाधा नहीं होया, क्योंकि जो सर्वेंट रखे तो तनखा लेन ही आएंगे, पूंजी तो लेके नहीं आने वाले, बिजनेस नो इनक्रीज इन कैपिटल। इस तो इलावा प्रॉब्लम ऑफ सिलेक्टिंग अ परसन, किस व्यक्ति को रखा जाए, आज के टाइम किस सर्वेंट के उत्ते असी विश्वास करिए, किस इंप्लाई को असी फेथफुल समझिए जो बिजनेस के विच तन मन नाल काम करेगा, इस करके उसकी सिलेक्शन करनी बड़ा मुश्किल काम है। लैस इंटरस्ट जो इंप्लाइज आते हैं उन्नी दिलचस्पी काम नहीं करते जिन्ना कि पार्टनर करते हैं या प्रोपराइटर आप करता है, क्योंकि उन्होंने पैसा लग्या हुआ होंगे। इस तो इलावा फीयर ऑफ कंपीटिशन ये भी एक बड़ी डिसएडवांटेज है, जो प्रोपराइटर डर रहा है हमेशा कि जो सर्वेंट है जो इंप्लाई उत्थे नौकरी कर रहा वह कल बिजनेस के सीक्रेट सीख के बाहर वो कंपीटिशन नवा बिजनेस ना शुरू कर ले। इस टाइप दियां कुछ कमियां भी ने, बट स्टूडेंट्स यही दो ढंग ने जेकर असी सोल प्रोपराइटरशिप दे बिजनेस नू वधाना चाहते हैं। बैटर यही है कि कुछ प्रोफेशनल स्किल्ड इंप्लाइज रखो, जेकर एक लिमिटेड हद तक ही असी बिजनेस नू वधाना चाहते हैं तो थोड़ा जा पैसा इन्वेस्ट कर दो, अदरवाइज पार्टनरशिप एंड कंपनीज देयर। सो स्टूडेंट्स आई थिंक द होल कंसेप्ट इज क्वाइट क्लीयर एंड ईजी, सारा समझ लग गया होएगा। जेकर फिर भी तुहाडी कोई क्वेरी है नीचे कमेंट बॉक्स जाओ, कमेंट दो, आई विल ट्राई टू आंसर देयर। इस चैनल ते जानकारी हित दे उपर ऑलरेडी बहुत सारिया वीडियोज़ ने, बहुत सारिया आंदियां रहनगियां, जो है उन्होंने देखो, आने वाली वीडियो का इंतजार करो, इस चैनल नू मैक्सिमम सब्सक्राइब करके शेयर करो। थैंक यू वेरी मच।